पीसीओएस को ठीक करने के लिए सूर्य मुद्रा डेली करें। सूर्य मुद्रा के अनगिनत फायदे हैं। आइए सबसे पहले इसके स्टेप्स को देखते हैं कि कैसे करते हैं। पद्मासन में अपनी बैक को स्ट्रेट करते हुए बैठ जाएं। आंखों को बंद रखें। दोनों हाथों को अपनी नीज के ऊपर रखें, यानी घुटनों के ऊपर रखना है। अपनी रिंग फिंगर को फोल्ड करें। रिंग फिंगर को थंब से प्रेस करें। रिंग फिंगर की टिप को थंब की बेस के ऊपर रखें। इस मुद्रा में लंबी गहरी सांस भरें, लंबी गहरी सांस छोड़ें। नॉस्ट्रिल से सांस को भरना है। 5 मिनट तक सूर्य मुद्रा में बैठकर लंबी गहरी सांस भरें, लंबी गहरी सांस छोड़ें। इस मुद्रा में हम अपनी अर्थ एलिमेंट्स को सप्रेस करके फैट टिश्यू को सप्रेस कर रहे हैं, जिसके कारण वजन कम होती है, पीसीओएस जैसी समस्या दूर होती है और बहुत सारी बीमारियां भी दूर होती है।